क्या आश्चर्य होगा हमसे गीत गोविंद पढ़े हो। और सब बात सबके सामने कहने योग्य नहीं होती है। एक विशेष आज्ञा से उन्होंने विशेष आदेश मिला था, तो उस आध्यात्मिक आदेश समझे उसको, उस आदेश से उन्होंने गीत गोविंद को पढ़ा था, आद्योपांत पढ़ा। श्रृंगार रस का ग्रंथ है, माधुरी का ग्रंथ है। उनके भी नेत्रों के सामने बड़े बड़े सिद्ध पुरुष आते रहते थे और बड़ी लीलाएं प्रकट होती रहती थी। टाटंबरी बाबा से पूज्य बक्सर वाले मामा जी उनको बहुत आदर देते थे, और जब जिस भाव में आए उसी भाव में वे डूब गए। बहुत अच्छे संत थे वे, हमको बड़ी बड़ी सुंदर अनुभूतियां सुनाते थे। बोले कि हम खूब नाम जप करते थे। एक दिन नाम जपते जपते मेरे मन में एक बात आ गई कि ये महात्मा काहे के लिए बने। सवेरे से लेके शाम तक यहाँ भंडारा वहाँ चिट्ठी, वहाँ भंडारा वहाँ चिट्ठी। तो बोले वो कुछ भोज भंडारे का दृश्य देख करके मन में थोड़ी ग्लानि हुई, और ये मन में आया कि महात्मा लोग भजन नहीं करते, खाली भंडारा खाते, दक्षिणा लेते, डोलते हैं, ऐसा मन में आया। तो एक दिन अपने तो सेवा करते थे सुदामा कुटी में बर्तन मांजने की, और पूज्य श्री सुदामा दास जी महाराज की आज्ञा से इतना सा आटा रोज लेते थे और अपने बाटी बना लेते, खा लेते, बस ये था। भंडारा भंडारा नहीं खाते थे, पैसा छूते नहीं थे। तो एक दिन भंडारा था, उस भंडारे में कोतवाल ने धक्का देकर एक व्यक्ति को भगाया। वो देखने में साधु जैसा था, पर कोई साधु जैसा रूप नहीं था, कंगला जैसा था, फटे पुराने कपड़े थे, नहाया धोया भी नहीं था, ऐसा था। यहाँ कुछ गुमड़ा भी निकला हुआ था। उसको भीतर नहीं घुसने था, धक्का देकर भगा दिया। धक्का देकर भगा दिया तो हमको लगा कि बड़ा भूखा है, तो अपने टिक्कड़ में से ही मैंने उसको खाया नहीं था। तो मैंने कहा आप खा लो, हम ऐसे ही रह जाएंगे। तो प्रसन्न होकर उन्होंने पाया और पा करके कहा कि तुमने अपना भाग मुझे अर्पित कर दिया, आओ तुम्हें एक चीज बताता हूं। बताओ महाराज। बोले मेरे यहाँ कान लगाओ। तो छाती में कान लगाए तो बोले बड़ा मीठा राम नाम, ऐसे नहीं, एक राम नाम नहीं, करोड़ों करोड़ों नाम प्रकट हो रहे हैं। यहाँ कान लगाओ, यहाँ कान लगाओ, यहाँ कान लगाओ। फिर अंत में हंसकर बोले मने सर्वांग में राम नाम सुनाई पड़ा, इतना ही समझ लीजिए, क्या उत्तमांग और क्या अधमांग। फिर बोले मेरे पैर में कान लगाओ। पैर में कान लगा तो वहां से राम नाम सुनाई पड़ा। फिर छाती से लगाकर बोले अहंकार मत करो, बहुत सिद्ध घूम रहे हैं धरती पर, राम राम करो, कह के अंतर्धान हो गए। बोले मुझे अहम शून्य बनाने के लिए ही जैसे वो आए थे। इस बात को भी वो कहते थे, टाटंबरी बाबा कहते थे कि महाराज जी तब से हमारे मन में ये बात आई कि महात्माओं के रूप में तो महात्मा है ही हैं, कई बार अवधूत पागलों के वेश में भी बड़े उच्च कोटि के महात्मा होते हैं। और कहते उसके बाद से तो बहुत से संतों का दर्शन लगातार होता रहता है। तो जिनके रोम रोम से भगवान नाम प्रकट हो गया है, उनके लिए 9 अरब क्या चीज है, वो तो कितना ही नाम जप कर ले, उनके लिए क्या है। तो 77 वर्ष की आयु में तुलसीदास जी ने इतना नाम जपने के बाद रामचरितमानस लिखा। इसलिए क्या कहा, ये ही रघुपति नाम उदारा, रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण सुति सारा,
राम नाम के अलावा और कुछ नहीं है। तुलसीदास जी स्वयं कहते हैं, नाम प्रताप प्रगट ये ही माही। इसमें नाम का प्रताप ही प्रगट है। इसलिए हम प्रार्थना करें, तमाम लोगों ने भाषा ग्रंथ लिखे, तमाम कवियों ने काव्य लिखे, लेकिन जो समादर रामचरितमानस को प्राप्त हुआ, आज इस युग के इतिहास में रामचरितमानस के जैसा सम्मान किसी हिंदी ग्रंथ को प्राप्त नहीं हुआ। संस्कृत ग्रंथों में सर्वाधिक सम्मान श्रीमद् भगवद गीता को प्राप्त हुआ और हिंदी के ग्रंथों में सर्वाधिक सम्मान रामचरितमानस को प्राप्त हुआ। आज भी रामचरितमानस के बिना गति नहीं, चाहे जो सिद्धांत हो, चाहे जो संप्रदाय हो, बिना रामचरितमानस की पंक्ति गुनगुनाए किसी वक्ता का काम चलता नहीं। और करपात्री जी महाराज कहते थे कि वक्ता जो भगवान के गुण गाता है ये तो है नैवेद्य, पर नैवेद्य में तुलसी जब तक नहीं पड़ती है तब तक भगवान उसे स्वीकार नहीं करते। कहते तुलसीदास जी की पंक्ति जब तक कथा में नहीं आएगी तब तक कथा में तुलसी दल नहीं पड़ेगा, और तुलसी दल नहीं पड़ेगा तो ठाकुर जी उसको आरोगेंगे नहीं। इसलिए प्रत्येक प्रवचन में तुलसीदास जी की कोई न कोई बात आनी चाहिए। ये कृपात्री जी महाराज कहा करते थे। ऐसी अद्भुत रचना। कवितावली में गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज एक बड़ी सुंदर बात कहते हैं, न मिटे भव संकट। व्याख्यान नहीं करेंगे इसलिए ध्यान से सुने। न मिटे भव संकट दुर्घट है, तप तीरथ जन्म अनेक हटो। फिर से सुनो, न मिटे भव संकट दुर्घट है। बड़ा दुर्घट संकट है, भव संकट मिटने वाला नहीं है। चाहे जितनी तपस्या करो, तीर्थ यात्रा करो, अनेक जन्मों से ही करते चले आ रहे हो, कहां मिटा भव संकट? क्यों? कली में न विराग, कली में न विराग, न ज्ञान कहूं, सब लागत फोकट झूठ जटो। कलयुग में विराग, ज्ञान आदि साधन भी फोकट लगते हैं, व्यर्थ के लगते हैं, सारे ही लगते हैं। बोले फिर भी ये सब हैं तो सही, किस लिए हैं? नट ज्यों जनि पेट कुपेटक कोटिक, चेकट कौतुक ठाट ठटो। नट के जैसे अभिनय करके पेट भरो, इनका नाम ले ले करके, कुछ काम बनने वाला नहीं है। तो आप बताइए काम कैसे बनेगा? कहते तुलसी जो सदा सुख चाहिए तो, रसना निशिवासर राम रटो। आज आनंद के ऊपर चर्चा थी ना, ये है एक पंक्ति में उसका उत्तर। तुलसी जो सदा सुख चाहिए तो, रसना निशिबासर राम रटो। यदि सुख चाहिए तो दिन रात श्री राम नाम को रटो, और आनंद की प्राप्ति का और कोई दूसरा साधन नहीं है, क्योंकि राम नाम के अतिरिक्त सब प्रदूषित हो चुके हैं। अब गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज के रूप में वाल्मीकि महर्षि कैसे प्रकट हुए, इसकी संक्षिप्त चर्चा हम कर दें। भगवान ने विचार किया कि कलिकाल में वाल्मीकि जी का अवतार हो जाए और रामायण को भाषा ग्रंथ में लिख दिया जाए तो जीवों का बड़ा उपकार हो जाएगा। तो अति कौतुकी श्री ठाकुर जी ने एक कौतुक किया। हनुमान जी को प्रेरित करके, प्रेरणा मन में करके हनुमान जी से रामचरित्र लिखवाया। हनुमान जी ने हनुमान नाटक नाम से राम जी का मंगलमय चरित्र शिलाओं पर
अपने वज्रतुल्य नखों से खोद खोद करके लिखा। ऐसे नख से घुमाते चले जाते, अक्षर बनते चले जाते। उन अपनी रचनाओं को भगवान की प्रेरणा से वाल्मीकि महर्षि के आश्रम में ले जाकर उन शिलाओं को रखा। वो ढेर लग गया महाराज शिलाओं का। बोले हनुमान जी यहाँ क्या पहाड़ बनाओगे? बोले नहीं, ये सब हमारे डायरी के पृष्ठ हैं, ये सब हमारी डायरी के पृष्ठ हैं, इन्हीं पर लिखा है कुछ राम जी का गुणगान। देखा महर्षि वाल्मीकि नाचने लग गए। धन्य है, ऐसी सुंदर आपने राम जी का मंगलमय चरित्र लिखा। बोले हनुमान जी इस प्रेम विह्वलता को देखकर प्रसन्न हुए। बोले महर्षि, यद्यपि आपके प्रति हमारा पूज्य भाव है, लेकिन मैं बहुत प्रसन्न हूं आपके भाव को देखकर। आपको यदि कोई अभीष्ट हो तो आप वरदान मांग लें। महर्षि वाल्मीकि ने कहा कि आप अपनी इस रचना को समुद्र में डाल दो, यही वरदान दे दो। हनुमान जी ने कहा ये क्यों? तो बोले आपकी रचना के आगे हमारी रचना तो निष्प्रभ हो जाएगी, फीकी हो जाएगी, हमारा श्रम ही व्यर्थ चला जाएगा। इसलिए मैं ये वरदान मांगता हूं, आप अपनी रचना समुद्र में डाल दो। हनुमान जी ने सब रचनाएं समुद्र में डाल दी और डालने के साथ ही साथ शाप भी दे दिया कि ये मात्सर्य की भावना तो कलयुगी प्राणियों में होती है, आपने मात्सर्य पूर्वक ये कार्य किया, इसलिए आपको कलिकाल में जन्म लेना पड़ेगा। महर्षि वाल्मीकि ने प्रसन्न होकर उसे स्वीकार किया। अपने भीतर वाले रघुनाथ जी से पूछा। राम जी ने कहा ना आपके मन में ये भाव आ सकता, ना हनुमान जी शाप दे सकते। मैं चाहता हूं कि कलिकाल में तुम्हारा अवतार हो, वो अवतार की भूमिका बनी है। मुनि की सहनशीलता को देखकर हनुमान जी बड़े प्रभावित हुए और हनुमान जी ने कहा कोई बात नहीं, कलयुग में आप तुलसीदास जी के रूप से जन्म तो लेंगे, लेकिन हम पद पद पर आपकी सहायता करेंगे। आप जब मुझे पुकारोगे हम आपके सामने प्रकट होकर आपकी सहायता करेंगे। दूसरा भाव और भी हमारे गुरुजनों के मुख से सुना है कि वाल्मीकि महर्षि का राम जी के प्रति वात्सल्य भाव था। उसके दो कारण थे। एक तो दशरथ जी से उनकी मित्रता थी, दूसरे जनक जी से मित्रता थी। तो दोनों से मित्रता होने के कारण जनक जी का भी वात्सल्य भाव, दशरथ जी का भी वात्सल्य भाव, तो आपका सरकार के प्रति वात्सल्य भाव था। इसलिए भगवान के वैभव का, ऐश्वर्य का बहुत कम वर्णन किया श्री महर्षि वाल्मीकि ने। पर उनके मन में आया कि हमने ऐश्वर्य को गोपित कर दिया और कलयुग के जीव तो मलिन हृदय के होंगे, अविश्वासी होंगे, उनको तो इसको पढ़कर के भगवान है ये इस बात पर विश्वास ही नहीं होगा। इसलिए भगवान के भगवत्ता का, भगवान के ऐश्वर्य गुण का प्रकाश करना चाहिए। और इसी भाव की पूर्ति के लिए रामचरितमानस के माध्यम से, वाल्मीकि के माध्यम से माधुर्य गुण का विशेष प्रकाश किया और इस रूप में माधुर्य के साथ भगवान की भगवत्ता, भगवान के ऐश्वर्य गुण का प्रकाश किया। ऐसे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज के चरणों में हम प्रणाम करते हैं। अब थोड़ी सी कुछ पंक्तियां कह करके और हम इस चरित्र को नमस्कार करेंगे। चरित्र तो बहुत विस्तृत है, यदि आप लोगों से बने तो आप लोग भी दोहराइएगा, बहुत प्यारा है। नमन पाद पद्मों में बारंबार बाबा तुलसी, कलि कुटिल जीव निस्तार हेतु अवतार बाबा। है नमन पाद पद्मों में बारंबार बाबा तुलसी, कलि कुटिल
निस्तार हेतु अवतार बाबा तुलसी। कलि कुटिल जीवन निस्तार हेतु अवतार बाबा। राजापुर की धरा धन्य तब जन्म भूमि कहला करके। राजापुर की धरा धन्य तब जन्मभूमि कहला करके। माहुल सी की कोख धन्य तब जननी का पद पा करके। माहुल सी की कोख धन्य तब जननी का पद पा करके। धन्य पिता परिवार गोत्र कुल धन्य जगत यश दातर के। धन्य पिता परिवार गोत्र कुल धन्य जगत यश दातर के। भारत धन्य भारती धन्या मानस सलिल नागर के। भारत धन्य भारती धन्या मानस सलिल नागर। बेशकल धन्य जिन गाए करिक उदार बाबा तुलसी। कलि कुटिल जीवन निस्तार हेतु अवतार बाबा तुलसी। बेशकल धन्य जिन गाए चरित उदार बाबा तुलसी। कलि कुटिल जीवन निस्तार हेतु अवतार बाबा तुलसी। अद्भुत जीवन वृत्त आपका भिन्न सर्व साधारण से। अद्भुत जीवन वृत्त आपका भिन्न सर्व साधारण से। जनमत मुख 32 दंत जो अश्रुत सिद्ध कवि चारण से। जनमत मुख 32 दंत जो अश्रुत सिद्ध कवि चारण से। बड़ी विलक्षण बात। तुलसीदास जी के जन्मते ही मुख में 32 दांत थे और आपका जन्म के समय शरीर का आकार इतना बड़ा था, 1 वर्ष का बालक जितना बड़ा हो इतना बड़ा आपका शरीर का आकार। आजान लंबित भुजाएं, कमल के समान नेत्र, शरीर से दिव्य, शरीर की दिव्य कांति। आहा। सामुद्रिक के अनुसार 32 दांत सबके मुंह में नहीं होते हैं। जिसके मुख में 32 दांत होते हैं वो श्रुतिधर होता, बहुत तीव्र स्मरण शक्ति उसकी होती है, वो शास्त्रज्ञ होता है और उसको वाक सिद्धि जल्दी हो जाती है, उसकी वाणी झूठी नहीं होती। किसी के 30 दांत होते हैं, किसी के 28 ही दांत होते हैं, किसी के 26 दांत होते हैं। अपने अपने दांत गिन के देख लेना घर जाकर के, 32 सबके नहीं निकलते हैं। जिसके मुख में 32 दांत होते हैं वो सामुद्रिक के अनुसार एक विशेष लक्षण माना जाता है। 32 दांत हो और जिह्वा पर ऊर्ध्व रेखा हो,
जिह्वा पर ऊर्ध्वरेखा भी सबके नहीं होती है, पर आपकी जिह्वा पर ऊर्ध्वरेखा थी और मुख में 32 दांत थे। जनमत मुख 32 दंत जो अश्रुत सिद्ध कवि चारण से, इतर भिन्न तज कहाँ कहाँ मुख खुला राम उच्चारण से, इतर भिन्न तज कहाँ कहाँ मुख खुला राम उच्चारण से। बालक जन्म लेते हैं तो कहते कहाँ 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 ऐसे रोते हैं, पर आपके मुख से राम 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 ये उच्चारण हुआ। प्रगटे अशुभ अभुक्त मूल में हुए तरण अरुतारण से, प्रगटे अशुभ अभुक्त मूल में हुए तरण अरुतारण से। अशुभ अभुक्त मूल में क्यों प्रकट हुए, भी एक प्रश्न है। अभुक्त मूल का बालक बहुत ही ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बड़ा भाग्यहीन माना जाता है। आपने यह दिखाया कि राम नाम जपने वाला कभी भाग्यहीन नहीं, भले अभुक्त मूल जैसे बुरी घड़ी में प्रकट हुआ हो, पर नाम का आश्रय जिसने लिया है, तदेव लग्नम सुजनम तदेव तारावलम चंद्रवलम तदेव विद्यावलम दैववलम तदेव लक्ष्मीपते तेन्द्रिगम स्मरामि। भगवान के स्मरण की ऐसी महिमा है। आलय नाम आपका बहुत हुए, भव पार बाबा तुलसी, कलि कुटिल जीव निस्तार पिता आत्मा राम पुत्र मुख लख न सके, हुए दिवंगत पिता आत्मा राम पुत्र मुख लख न सके। पंडितों ने कह दिया था अभुक्त मूल में बालक का जन्म हुआ है, 27 दिन तक पिता बालक का मुख नहीं देख सकता, देखेगा तो अनिष्ट हो जाएगा। देखे नहीं पिता ने मुख, और माता हुलसी घबरा गई, कहीं ये पुराने ख्याल के लोग इस बालक को समाप्त कहीं फिकवा न दें। बहुत दुखी हो गई और माता हुलसी भी चल बसी, पर जाते जाते अपनी धरोहर को अपनी दासी चुनिया बाई जो नाहिन थी उसको सौंप गई। हुए दिवंगत पिता, तुलसी के जाने के बाद पिताजी भी चले गए, तुलसीदास जी भी चले गए। एक प्रकार से वहां से तो चुनिया ले ही गई उनको। हुए दिवंगत पिता आत्मा राम पुत्र मुख लख न सके, हुए दिवंगत पिता आत्मा राम पुत्र मुख लख न सके। तुलसी भी चल बसी आप वात्सल्य सुधारस चख न सके, तुलसी भी चल बसी आप वात्सल्य सुधारस चख न सके। चुनिया को भी दुनिया में विधि बहुत दिनों तक रख न सके, चुनिया को भी दुनिया में विधि बहुत दिनों तक रख न सके। वो हरिपुर की थी, हरिपुर में उसकी ससुराल थी, वो हरिपुर ले गई बालक तुलसीदास जी को, और 5 वर्ष की आयु तक तुलसीदास जी का उसने पालन पोषण किया। और 5 वर्ष की आयु में
जब तुलसीदास जी पहुंचे तो चुनिया भी दुनिया से विदा हो गई। अब एक प्रसिद्धि हो गई, ये ऐसा अशुभ बालक है, जन्मते ही अपनी माँ को ले बैठा, फिर अपने पिता को ले बैठा, और जिसने पालन पोषण किया उसको भी ले बैठा। जिस घर में उनको आश्रय मिला था वहां से भी बाहर निकाल दिया गया। अब कहीं कोई ठौर ठिकाना नहीं रह गया। और अपने बाल्यकाल में किस पीड़ा को सहन किया है तुलसीदास जी ने, वो पीड़ा उनके काव्य में अनेकों जगह पर दिखाई पड़ती है। वो पीड़ा कहां तो वे कहते हैं, मानत हो चार फल चार ही चणक को, गोस्वामी जी कहते हैं कोई 4 चने मेरे ऊपर दया करके हथेली पर रख देता था, मुझे लगता था धर्म अर्थ काम मोक्ष चारों पुरुषार्थ मुझे मिल गए। विनय पत्रिका में गोस्वामी जी कहते हैं, चाटत रहो स्वान पातर ज्यों, कबहू न पेट भर्यो, सो हो चाखत नाम सुधारस, पेखत पर सुधरो, भरोसो जाहि दूसरो सो। कुत्ता पत्तल चाटता है, पेट नहीं भरता। बचपन में मेरा कभी पेट नहीं भरा, इसका मतलब नहीं कि वो पत्तल चाटते थे, इसका मतलब मेरा कभी पेट भरा ही नहीं। लेकिन आज राम नाम का आश्रय, पेखत पर सुधरो। हाँ, चुनिया को भी दुनिया में विधि बहुत दिनों तक रख न सके, राजापुर के लोग आपसा रत्न नितांत परख न सके। राजापुर के लोग आपसा रत्न नितांत परख न सके। अब रहा एक श्री राम नाम आधार, बाबा तुलसी कलि कुटिल जीव निस्तार हेतु अवतार, बाबा तुलसी। अब रहा एक श्री राम नाम आधार, बाबा तुलसी कलि कुटिल जीव निस्तार हेतु अवतार, बाबा तुलसी। भैया, जब तक संसार का आश्रय रहता है तब तक ठाकुर जी जितनी कृपा करना चाहते हैं उतनी कृपा का अनुभव नहीं हो पाता है। संसार के सारे आश्रय जब समाप्त हो जाते हैं तब कृपा सागर की कृपा का समुद्र उद्वेलित होता है। और अब क्या हुआ, भगवान शिव ने अन्नपूर्णा को आज्ञा दी। पार्वती जी ने कहा, भगवान ये बालक बहुत दर्द ठोकर खा रहा है, पीड़ा पा रहा है। हाँ देवी जाओ, इसको नित्य खीर खिलाकर इसका पोषण करो, क्योंकि इस बालक के द्वारा पूरे जगत का बहुत बड़ा हित होने वाला है। पायस पाय अन्नपूर्णा से विपदा भी वरदान बनी, पायस पाय अन्नपूर्णा से विपदा भी वरदान बनी। हरि प्रेरित गुरु नरहरिदास ने करी अचानक कृपा बनी। हरि प्रेरित गुरु नरहरिदास ने करी अचानक कृपा बनी। आपको अन्नपूर्णा भगवती ने आपका पालन पोषण किया, पर अभी 7-8 वर्ष के ही आप भये थे कि भगवान शिव ने आज्ञा दी श्री नरहरि आनंदाचार्य जी को, जो साक्षात सनत कुमार जी के स्वरूप में अवतार हैं, जाओ उस दिव्य बालक पर कृपा करो, राम बोला पर कृपा करो। वे आए और आकर के बालक से पूछा। तुलसीदास जी आपकी छाती से चिपक कर रोने लगे, क्योंकि अब तक इतना प्यार सदगुरु का जैसा मिला था संसार में किसी ने हृदय से लगा ही नहीं था। कहा बेटा बस अब तुम्हारे दिन सुधर गए हैं, आ गए हैं, और प्रेम से आपको दीक्षा दी और आपका नाम श्री तुलसीदास रखा। क्यों? ये ठाकुर जी को जैसे तुलसी प्रिय है ऐसे तुम भगवान को प्रिय हो गए। तुम्हारी वाणी तुलसी दल के जैसी होगी,
तुलसीदास नाम रखा और कहा बेटा ब्राह्मण कुल में जन्म हुआ है, पहले विधिवत तुम्हारा यज्ञोपवीत संस्कार हमने करा दिया है, श्री राम मंत्र की दीक्षा भी दे दी है, लेकिन अभी तुम्हें ब्रह्मचर्य आश्रम में रहकर वेदाध्ययन करना चाहिए, बाद में फिर तुम्हारी जैसी इच्छा हो गृहस्थाश्रम में प्रवेश की अथवा सन्यास ग्रहण करने की। अभी इतनी छोटी आयु में हम सन्यास नहीं देंगे, अभी मेरी आज्ञा है कि तुम काशी जाकर पढ़ो। काशी ले गए और श्री शेष सनातन जी उसमें सबसे बड़े विद्वान थे काशी के, उनकी पाठशाला में आपका प्रवेश हो गया। आप एकश्रुत थे तुलसीदास जी, एक बार जो सुन लेते वो कंठस्थ हो जाता था। गुरु जी की पूरी कृपा उमड़ पड़ी और थोड़े ही समय में तुलसीदास जी 6 अंगों के सहित वेदों के प्रकांड विद्वान हो। पायस पाय अन्नपूर्णा से विपदा भी वरदान बनी, पायस पाय अन्नपूर्णा से विपदा भी वरदान बनी, हरि प्रेरित गुरु नरहरिदास ने करी अचानक कृपा घनी, हरि प्रेरित गुरु नरहरिदास ने करी अचानक